ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كلمة طيبة أكلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها كذلك يضرب الله المثل. قرآن الكريم کی یہ آیت بڑی عجیب و غریب ہے, بہت بھرپور معنی کو شامل ہے. اسلام کی پوری تصویر, ایمان و اسلام کا پورا حلیہ اس میں آ جاتا ہے. غلام فرماتے کہ سیرہ طیبہ بظاہر یہ کھجور کا درخت ہے, بہت عمدہ ہے, اس کی جڑیں بہت گہری ہیں. تو ایک مسلمان کی مثال اس درخت سے دی گئی. مفسرین فرماتے ہیں کہ مومن کی مثال اللہ غنی حدیث میں بھی آتا ہے کہ مومن کی مثال ایسی ہے کہ جیسے ایک درخت ہے چوکا اور اتنا کمزور معلوم ہوتا ہے بظاہر کہ ادھر کی ہوا آتی ہے تو ادھر کو جھک جاتا ہے, ادھر سے ہوا آتی ہے تو ادھر کو جھک جاتا ہے. جیسے چھوٹے چھوٹے پتے درخت میں ہوتے ہیں اور درخت ہوتا ہے ہلکا سا تو وہ ہوا کے جھونکے سے ادھر کو لوڑک کیا, ادھر کی ہوا آئی تو ادھر کو چلا گیا. مومن کی مثال ایسی ہے, مومن کی مثال بالکل ایسی ہے. وہ حالات سے گھبراتا نہیں, وہ اکھڑتا نہیں. جیسے ہوا چلتی ہے وہ ہوا سے, اب فتنوں کی ہوا ہے بس, ظاہر ہے کہ یہ فتنے آدمی کو بہت پریشان کرتے ہیں اور اس زمانے میں تو عمر مسلمہ پوری کی پوری فتنوں کا شکار ہے. ایسے حالات آ رہے ہیں کہ آدمی پریشان ہو جاتا ہے, مگر مومن کی شان یہ ہے کہ ان حالات کا مقابلہ کرتا ہے, وہ گھبراتا نہیں. ادھر ادھر تو ہو جاتا ہے, کبھی کمزور پڑ جاتا ہے, لیکن وہ گھبراتا نہیں. اللہ غنی اور ہر وقت وہ سدا بہار رہتا ہے, ہرائی رہتا ہے. چاہے ادھر کوئی پریشانی آ جائے, اس کا روزگار نہیں لگ رہا ہو, کاروبار میں نقصان ہو جا, کاروبار نہیں چل رہا ہے, گھر کا خرچ نہیں ہو رہا, گھر آ نہیں آ رہا, پریشان حال ہے, کہیں اولاد کی پریشانی ہے, کہیں آباب کی پریشانی ہے, کہیں مخالفین حسد کرنے لگ گئے ہیں تو ان سے بھی ڈرتا ہے, مگر وہ حالات سے گھبراتا نہیں. وہ ان کی شان ہے, وہ سدا بہار درخت ہے, کھجور کی طرح درخت ہے. ایک حدیث میں ایک مثال حضور نے مثال فرمایا کہ مومن کی مثال ایسا درخت بتاؤ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا حلقہ لگا ہوا تھا. آپ نے فرمایا بتاؤ ایسا کون سا درخت ہے جس کی مثال جو مسلمان کی طرح ہے. بخاری شریف کی حدیث, ایسی مثال بتاؤ ایسا درخت کون سا ہے کہ جو بالکل مسلمان کی طرح ہے. یہ جھولا بھرپور ہے معنی سے, مسلمان کی مومن کی پوری زندگی اس میں نمایاں ہوتی ہے, بالکل آئے نہ آئے مومن کی. ایسا درخت بتاؤ تو جو مسلمان کی طرح ہے وہ کون سا درخت ہے. اب لوگ کہیں جا رہے ہیں, جنگل میں ان کا دماغ گھوم رہا ہے, پہاڑوں میں گھوم رہا ہے, بھائی کون سا درخت ہو سکتا ہے ایسا. اللہ غنی, کوئی کہیں جا رہا ہے, کوئی سمندر کے پاس جا رہا ہے, کسی نہر کے پاس جا رہا ہے, کہ یہاں دیکھیں اس کا ذہن جا رہا ہے
तो कौन सा तरफ ऐसा हो सकता है, मुसलमान किधर है? और आपने इशारा भी दे दिया कि उसमें नफा ही नफा है, वीजा का काम ही नहीं। तो जाहिर है कि मुसलमान को वीजा का सवाल ही नहीं हुआ था। मुसलमान तो नफा ही नफा पहुंचाता है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर फरमाते हैं कि मेरा ज़हन बजा के ऐसा दरख्त खजूर का हो सकता है, लेकिन वो उम्र में छोटे थे जो बड़े बड़े लोग बैठे। हजरत उमर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, और बड़े लोग बैठे हुए थे, उनके सामने छोटा बच्चा कैसे बोलेगा? इसका ज़हन फौरन चला गया जो वो खजूर का दरख्त है। सावन अर्थ हुजूर, हमने तो सारा जंगल टकोल के देख लिया, हमें तो कोई ऐसा तरफ दिखाई नहीं दे जो मुसलमान के इसमें नफा ही नफा हो, और मुसलमान की जिंदगी नफा ही नफा हो। तो आपने विचार फरमाया कि वो खजूर का दरख्त है, ये पैदा होते ही नफा देता है, पत्ती भी इसकी नफा देती, छप्पर बनता है उसको, जमाने में छप्पर बनना। हाँ, तो ये पैदा होते ही नफा देता है। फिर जरा आगे बढ़ता है तो छोटी छोटी खजूरें आती है और वो बड़ी लजीज होती है, पकने से पहले उन्हें तोड़ करके खाता होती है, उसके बाद फिर और पकती है, उसके बाद फिर रुदक बनती है उसी में, और कोई चीज इसकी बेकार नहीं जाती, उसके तले हैं वो पिलर बन जाते हैं, लकड़ियां इसकी छत पे काम आती है, और इसकी पत्तियां हैं उनका छप्पर बनता है। तो खजूर के दरख्त में सिवाय नफे के कोई नुकसान की चीज है? काटे ही नहीं उसमें, और दरख्तों में कुछ ना कुछ नुकसान होता है, कोई ना कोई ईजा का सामान होता है, मगर खजूर में सिवाय नफे के। आपने फरमाया कि मुसलमान की मिसाल बिल्कुल ऐसी, मुसलमान किसी को ईजा पहुंचाता ही नहीं। मुसलमान जब हो गया, ईमान उसके दिल में रच बस गया, तो अब वो किसी को ईजा पहुंचा गए तकलीफ पहुंचाए नहीं, नफा ही नफा हो जाएगा। तो कुरानी करीम में एक आयत है जो भी मैंने तिलावत की, ضرب الله مثلا كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة एक दरख्त की मिसाल अल्लाह देता है, और इतना खूबसूरत मुलायम तैयब दरख्त है कि असलुहा साबितुन, उसकी जड़ें तहत सरा तक पहुंची हुई है, और उसकी जो ऊपर की है ऊपर की टहनियां जो ऊपर को चलती है वो आसमान पर पहुंची हुई है। जाहिर है कि इतना पुख्ता होता है, जिसकी जड़ें तेतु सरा तक पहुंच जाती हैं, तो वो कोई किसी आंधी से किसी तूफान से वो कहीं गिर सकता है? बहुत पुख्ता जड़े है उधर आसमान तक पहुंच गई उसकी वो ऊपर की टहनियां, वहां पहुंच गई चोटी आसमान तक पहुंच गई। जाहिर है कि वो हरा भरा ही रहता है, दरख्त सदाबहार होता है, क्योंकि हर वक्त वो फल ही देता है, हर वक्त फल देता है, वो कभी खुश्क नहीं होता, कभी उस पर खिजा नहीं आती। अब देखिए फसलें होती है, सरसों की फसल है, चने की फसल है, गेहूं की फसल है, साल भर में एक फसल हो गई और उसके बाद में कुछ टूट गया था, एक ही फसल थी। चावल में भी ऐसा ही होता है, एक फसल। अब देखिए फल फ्रूट में वो भी साल भर में एक दफा पकते हैं, तो हर वक्त सदाबहार है ये दरख्त, और फल देता रहा है अल्लाह के हुक्म से। और आगे मिसाल इसी के साथ दूसरी मिसाल कुरान करीम में है, शजरा खबीसा, ऐसा खबीस और कमबख्त दरख्त है, भद्दा निकम्मा कांटेदार, कैसा जाती खबीस थी उस दुस्सत फिर, हाँ वो एकदम उखड़ जाता है,
नीचे उसकी जगह तैतु तरह तक नहीं है, वो ऊपर जाता है, ऊपर ऊपर की जगह होती है जहां आंधी का या हवा का झोंका या ऊपर के ऊपर जाता है। ये कुफ्र शिर्क का है, ये बदतरीन दरख्त है। हम जब सारी दुनिया पर नजर डाल कर दौड़ा करके देखते हैं, अपनी नजर घुमाते हैं, तो हमें ऐसा मालूम होता है कुफ्र शिर्क में दम ही नहीं। इसलिए वो बातें की है तब कहां से, वो तो ऊपर ऊपर का जैसे है तो रद्दी दरख्त होता है, रद्दी दरख्त होता है जरा खेत ऊपर जाएगा। मालहा बिन करार, उसको सबूत ही नहीं है, उसमें जमाव ही नहीं, जमाव तो उसी घर में तो उसी तरफ हो रहे तो उसे जरा तैयबा है। यहां इसमें उलमा फरमाते हैं कि शिर्क कुफ्र एक तरफ और इस्लाम ईमान एक तरफ, और यही वजह है कि इस्लाम इतना फला फूला है कुछ थोड़े से आदमियों से, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात आपके यार गार हजरत सिद्दीक सबसे पहले मुसलमान हो गए, घर में आपकी रफीकाए हयात अम्मा जी हजरत खदीजतुल कुबरा मुसलमान हैं, घर ही घर के अफराद हजरत अली यही पले थे, बच्चा थे वो मुसलमान हो गए। जैद इब्ने हारिसा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आजाद करदा गुलाम थे वो मुसलमान, घर के चार फर्द मुसलमान। अब देखिए इन चार से किस तरह से फैलता है, यानी एक ऐसा दीन का ईमान का ऐसा चश्मा कि वो जैसे जमजम का कुआं हजरत हाजरा के उसके वाकया में आता है ना कि वो थोड़ा सा था फिर फैलता चला गया और हजरत हाजरा को नींव बनानी पड़ी, उसके लिए दीवार खींचनी पड़ी उसमें ताकि वो पानी बहे नहीं बेकार आ जाए। और ये देखिए चार शख्सियतें हैं और इनसे इस्लाम और ईमान फैलना शुरू हुआ है, और बिल्कुल ऐसे समंदर के बहाव फैलता है। अब एक फिर दो फिर चार फिर पांच आठ दस, इस तरह से रोज बरोज रोज बरोज फैलता रहा इस्लाम और फैलता चला गया। अच्छा रुकावटें बहुत आई, मुस्लिम ने रुकावटें बहुत आए, आप क्या पूछो, जो मुसलमान हल्का इस्लाम में दाखिल हो गया तो उसके लिए जिंदगी, हाँ जिंदगी क्या उनके लिए मुसीबत बन गई, तो जिंदगी कैसे गुजारे, तरह तरह की मजा हालात पता, तारीख गवाह है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि इस्लाम और ईमान जो अपना रंग जमा लेता है जिस शख्स में, तो वो कभी उसका जा नहीं सकता, मसाइब पर मसाइब आए चाहे मुसीबतों के पार टूट जाए, मगर वो अपने मौकफ से हिलेगा नहीं। मुसलमानों की ही तारीख रही है, मगर अब हम देखते हैं कि मुसलमान नौजवान कच्चे हैं, जरा घबरा जाते हैं, झुक जाते हैं, दिल में ईमान पुख्ता नहीं बैठा, तो दूसरे की बहुत जल्दी से नकल करनी शुरू कर देते हैं, तो ईमान की रामत है, ईमान है कमजोर है। यूरोप को देखा, अमेरिका को देखा, दूसरे ईमानी जो ईसाई उनको देखा, वो उन्हीं का नजरे शुरू कर देता है, उन्हीं का सर रहन सहन शुरू कर देता है, वो अच्छा लगता है, अभी अपनी चीज अच्छी नहीं लगती। अजीब मामला है, अरे जब एक मोमिन और मुस्लिम है तो उसकी अलग पहचान है, अलग उसकी शनाख्त है, अलग उसका टेस्ट है, अलग है, उसकी अलामतें अलग है, तो वो मोमिन और मुस्लिम बच्चे खासतौर से नौजवान वो दूसरों को देखते हैं तो वो उन्हीं किसी नकल और शुरू कर देते हैं। हालांकि हमारे पास जो बेहतरीन खजाना है, वजह कता का भी खजाना बेहतरीन, रहन सहन का, आदाब जिंदगी, ओहो उनके पास कहाँ है, उनका वो तो आजाद किस्म के लोग हैं, उन्हें किसी चीज की पाबंदी नहीं है। मुसलमान तो पाबंद है,
मुसलमान की जिंदगी तो पाबंदी की जिंदगी है। अगर जिसको अल्लाह ताला अल्लाह का रसूल हुक्म देता वो करते हैं, और जिनसे अल्लाह और अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना करते हैं उसे रुक जाते हैं, तो ये तो पाबंदी हुई। मगर मुसलमानों में सबसे बड़ी कमजोरी है कि ईमान तो उनका ऐसा ही है बिल्कुल जैसे पहले मैंने मिसाल दी थी तरफ की, ईमान तो गड़ा हुआ है उनके और तय तो सरा तक पहुंचा हुआ है, और ऊपर उसका जो उसकी फुलकी है दरख्त की वो भी आसमान तक पहुंची हुई है। लेकिन मेरा बार दफा लुढ़क जाता है, लुढ़क जाता है, दूसरों की तरफ चला जाता है। तो ये कमजोरी नहीं होनी चाहिए मुसलमानों में। नौजवान तबका बार दफा दूसरों का रंग देख करके उधर को माइल हो जाता है, यही गलती। अबे हमारे पास कौन सी कमी है? अल्लाह ने मुसलमानों को आया ऐसा सच्चा पक्का पुख्ता दीन दिया, दुनिया के पास है ही नहीं। ऐसे ही चमक रही है दुनिया अपने कभी उधर भटक रही है उधर भटक रही है, गैर मुस्लिमों को देख लो उनके पास कुछ है ही नहीं, क्या करें। तो हमारे पास अल्लाह ने ऐसी दौलत दी है कुरान करीम की, अहादीस रसूलुल्लाह की, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की, सीरत पाक का एक ऐसा हमें लाया अमल दिया, उसे देखते रहो, उस पर अमल करते रहो, उसे देखते रहो, अमल करते रहो, कुरान और हदीस का मुताला करते रहो, अमल करते रहो। बुजुर्गों ने दीन का उस्वा हसना देखते रहो, पढ़ते रहो, उस पर अमल करते रहो। तो सारे खजाइन जिंदगी गुजारने के दुनिया के आखिरत के मुसलमानों के पास है, जो मुसलमान उसे कदर की निगाह से देखते हैं। इसलिए अल्लाह ताला से दुआ है कि मुसलमानों को इस्तेकामत नसीब फरमाए और सच्चा पक्का मुसलमान बनाए। हाँ, अल्लाह ताला बस अपना फजल फरमाए मुसलमानों पर, ये भटके नहीं सिरात मुस्तकीम पर चलते रहे। दुआ कर लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اللہ ہم بڑے گنہگار ہیں، अल्लाह बंदे तो तेरे ही हैं, अल्लाह हमको गले लगा ले, अल्लाह हमारी सारी खताएं माफ़ फरमा ले, अल्लाह हम बहुत बड़े गुनहगार हैं और उनकी तादाद गुनाहों की अल्लाह हम शुमार भी नहीं कर सकते, मगर तेरी रहमत तो बहुत वसी है, उसकी तो हद ही नहीं है। अल्लाह अपनी रहमत के साय में हमको जगा दे दे, अल्लाह अपने फजल व करम से सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह हम ज़ईफ़ हैं, नहीफ हैं, नातवा हैं, अल्लाह हमें कुव्वत नसीब फरमा दे, अल्लाह हम हालात से घबरा जाते हैं, अल्लाह इस्तेकामत नसीब फरमा दे, अल्लाह ये फितनों का दौर है, अल्लाह ये शरारतों का दौर है, बातिल ताकतें मुसलमानों को तंग कर रही हैं, इस्लाम को बदनाम कर रही हैं, अल्लाह ईमान पर दाव धब्बा लगा रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, फराड कर रहे हैं, इस्लाम के खिलाफ साजिश मुरतब कर रहे हैं, अल्लाह इनकी सारी साजिशों को नाकाम फरमा, अल्लाह जो मुसलमान परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे, अल्लाह जो तंग हाल है उनको खुशहाल बना दे, अल्लाह उनके कारोबार में बरकत नसीब फरमा दे, अल्लाह उनका रोज़गार लगा दे, अल्लाह जो बीमार है उनको शिफाए कुल्लिया नसीब फरमा दे। अल्लाह तेरे बंदे हैं, अल्लाह तेरे बंदे हैं, तेरा नाम तो लेते हैं, गलत सही अल्लाह हम गलत लोग हैं, लेकिन अल्लाह हमारा मंजा मावा अल्लाह तेरी बारगाह है, तेरी बारगाह को छोड़ के जा नहीं सकते, अल्लाह अपनी बारगाह के साथ हमें चिपकाए रख और हमारे सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे।
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين.